الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقروا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور آج کے اس خطبہ جمعہ میں شریک حاضرین کرام اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر ایک عبادت کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمائے ہماری زندگی کا مقصد اس کی عبادت کی شکل میں متعین فرمایا اور ہم اور آپ کو یہ سمجھایا یہ سکھلایا یہ بتلایا کہ مومن ہمیشہ اپنی آخرت کی فکر میں جیتا ہے اور ہر وہ بات جو اس کی آخرت کو بناتی ہے بنانے والی ہو سکتی ہے اسے اپنانے میں وہ آگے بڑھتا ہے اور ہر وہ بات جو اس کے دین و ایمان کو نقصان پہنچا سکتی ہے اس کی آخرت میں اس کو گھاٹے کا سامنا کروانے کا سبب بن سکتی ہے اس سے پیچھے رہنے کا سبق ہم اور آپ کو سکھلایا اور بتلایا ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جو اللہ تعالیٰ کے اس عظیم پیغام دین اسلام کو ہم اور آپ تک لائے جنہوں نے ہم اور آپ کو وہ دین سکھلایا جو دین ہمیں اپنے بڑوں کا احترام سکھاتا ہے اپنے چھوٹوں پہ شفقت کرنا بھی سکھاتا ہے جو دین ہم اور آپ کو صحیح اور غلط کا فرق سکھلاتا ہے جو دین ہم اور آپ کو اچھائی اور برائی کی تمیز سکھلاتا ہے
وہ دین کے جس کی بتائی ہوئی تعلیمات میری اور آپ کی دنیا سنوارتی ہیں، اور اگر ہم اور آپ اسی راستے پہ قائم رہ کر دنیا سے چلے جائیں تو آخرت میں کامیابی کی ضمانت بھی ہے۔ عزیزین گرامی، خطبہ مسنونہ کے بعد جو آیت کریمہ سورہ احزاب کی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، یہ آیت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین سے متعلق ہے۔ اللہ نے اس آیت میں پہلے صحابہ کی دو تقسیم کی ہے، صحابہ کو دو حصوں میں اللہ تعالی نے اس آیت میں تقسیم کیا ہے، اور پھر دونوں سے متعلق اللہ تبارک و تعالی نے ایک بڑی ہی جامع اور اہم بات بتلائی ہے جو قرآن کے کلمات ہیں جو ہم اور آپ کو زندگی بھر یاد رکھنی چاہیے۔ اللہ نے فرمایا من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیه، مومنوں میں سے وہ لوگ بھی ہیں، صحابہ مراد ہیں، کہا جنہوں نے اللہ سے اپنے کیے ہوئے وعدے کو سچ کر دکھایا ہے۔ اللہ سے کیا ہوا وعدہ، ان کا ایمان، ان کا اقرار، اللہ کی بندگی کا اقرار، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری اور آپ کے اتباع کا جو اقرار، جو معاہدہ انہوں نے اللہ سے کیا تھا، صدق اللہ، اللہ کے صدق ما عاہد اللہ علیہ، اللہ کے ساتھ کیے ہوئے وعدے کو انہوں نے سچ کر دکھایا۔ دنیا میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کے بعد چاہے کوئی بھی انسان ہو، وہ وقت کا علامہ ہو یا سیدھا سادہ مسلمان ہو، ہم سب اپنے اسلام کے دعوے دار ہیں، ہمیں ثبوت دینا ہے، اور ثبوت قبول ہوگا کہ نہیں ہوگا، ہم کامیاب ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، یہ آخرت ہی میں پتہ چلے گا۔ دنیا میں علامتیں نظر آئیں گی، اس کے کچھ آثار نظر آئیں گے، لیکن ضمانت گارنٹی کہ یہ واقعی اپنے وعدے پہ پکے ہیں، یہ ضمانت کسی کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں، لیکن صحابہ کی جماعت وہ جماعت ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ گواہی دی، اللہ نے کہا ہے کہ یہ اپنے ایمان میں سچے ہیں، یا اپنے وعدے میں سچے ہیں، یا اپنے اقرار میں سچے ہیں، ان کے ایمان کے اوپر ہونے کی، ان کے ایمان کے پابند ہونے کی اللہ تعالیٰ نے گواہی دی، صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو بھی معاہدہ انہوں نے اللہ سے کیا تھا، اس وعدے کو انہوں نے سچ کر دکھایا۔ فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، اب ان میں سے کچھ وہ ہیں جو اپنی ذمہ داری پوری کر کے رخصت ہو گئے، جب قرآن کی آیتیں اتر رہی ہیں، یہ آیت جب نازل ہو رہی، وہ صحابہ جو اس وقت تک انتقال کر گئے، گزر گئے وہ اپنی ذمہ داری پوری کر کے، وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرْ، اور جب باقی ہیں وہ انتظار میں ہیں کہ اسی راستے پر ان کی وفات ہو جائے، اسی راستے میں ان کا خاتمہ ہو جائے، وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا، لیکن کمال یہ ہے کہ چاہے وہ جو گزر گئے یا وہ جو باقی رہے، ان میں سے کسی نے بھی اللہ کی بات میں، نبی کی سنی ہوئی بات میں، نبی کے لائے ہوئے دین کی کسی بات میں ذرا برابر تبدیلی ہرگز ہرگز ان لوگوں نے نہیں کی۔ وما بدلوا تبدیلا، بالکل بھی انہوں نے کوئی تبدیلی نہیں کی۔ حاضرین گرامی، یہ آیت کریمہ میرے اور آپ کی صحابہ کے متعلق جو ایمان ہونا چاہیے اس کی اساس ہے، اس کی بنیاد ہے۔ ہمارا ایمان یہ ہونا چاہیے کہ صحابہ وہ ہیں، صدقوا ما عاهدوا الله علیہ، جس بات کا اقرار اللہ سے انہوں نے کیا تھا اسے پورا کر دکھایا، وما بدلوا تبدیلا، جان گئی لیکن انہوں نے ذرا برابر دین میں اونچ نیچ نہیں کی، ذرا برابر کمی نہیں کی، ذرا برابر آگے پیچھے نہیں کی، جو سنا، جیسے سنا، جیسے سیکھا، ویسے سنایا، ویسے دنیا کو سکھا کر اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ کوئی صحابی، جس صحابی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر صحبت کے شرف کے سلسلے میں گواہی دے دی کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو گئے، اور وہ اللہ تعالیٰ سے راضی تھے۔ بھائیو، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ رضا مندی کی گواہی دے دے، ہم اور آپ کون ہوتے ہیں اپنی ناراضگی دکھانے والے؟ اور اگر ہم اگر ناراضگی دکھاتے ہیں تو اس کا اثر صحابہ پہ نہیں پڑے گا۔ جو ناراض ہوتا ہے وہ اپنے ایمان کو خطرے میں ڈالتا ہے، اور یہ سیدھے سیدھے آدمی کے ایمان کا معاملہ ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ صحابہ نبی نہیں ہیں، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تربیت کی مثال ہیں، نمونہ ہیں۔ صحابہ کو دیکھنا ہے تو صاحب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھنا ہے، نبی کے صحابہ کو آپ کو دیکھنا پڑے گا۔ اس لیے کہ جو تعلیمات اللہ کے نبی لائے تھے، جو اسلام اللہ کے نبی لائے تھے، وہ کوئی صرف خوشک نظریہ نہیں تھا،
सिर्फ लोगों को लगने वाली अच्छी अच्छी मीठी मीठी बातें नहीं थी, उन अच्छी बातों को अल्लाह के नबी ने इस समाज के अंदर जीती जागती जिंदा इस्लाम की तस्वीर बनाकर अपनी जिंदगी में एक मिसाली मुआशरा कायम करके नमूना अल्लाह के नबी ने पेश किया था। और वो नमूना कौन थे? तो यही सहाबा थी। आप यूं कहें, कुरान को अगर कोई आदमी पढ़ना चाहता है, हदीस को कोई पढ़ना चाहता है, कहां पढ़ेगा? कुरान को मुसहफ में पढ़ेगा, अहादीस को किताबों में पढ़ेगा। लेकिन अगर कोई ये कहे मैं कुरान और सुन्नत देखना चाहता हूं, इस्लाम कहता है तुम कुरान और सुन्नत देखना चाहते हो तो सहाबा की जिंदगी देखो। तुम्हें क्या देखना है? इबादतें देखनी, अखलाक देखना है, ईमान और अकीदा देखना है, उनका किरदार देखना है। जो तुम्हें देखना है देख लो, लेकिन जो तुम्हें चाहिए हर मैदान की मिसाल तुम्हें सहाबा की जिंदगियों के अंदर नजर आएगी। ये हमारा और आपका दीन और ईमान होना चाहिए। इसलिए ये बात याद रखो, किसी भी सहाबी के सिलसिले में तफसील की कोई गुंजाइश नहीं, तफसील की कोई जरूरत नहीं। कौन कहता है, क्या कहता है, किस बुनियाद पे कहता है, क्या हवाले देता है, ये सारी चीजों की अब हमें जरूरत नहीं है। इसलिए कि रब्बे जुलजलाल ने जिनके किरदार की जमानत दी है, नबी अलैहिस्सलाम ने जिनके किरदार का अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जमाने मुबारक से हवाला दिया है, उनको अपने इस्लाम का नमूना बनाकर पेश किया है। उसके बाद वो कौन सा ऐसा हवाला हो सकता है जो कुरान की बराबरी कर सके? वो कौन सा ऐसा हवाला हो सकता है जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस की बराबरी कर सके? इसलिए भाइयों, ज्यादा इधर उधर जाने की जरूरत नहीं। इस बुनियादी तालीम को हमेशा याद रखो। हमारा ईमान प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में और आपके सहाबा के बारे में वही है जो कुरान और सुन्नत ने बता दिया है। अब किसी नए मुहक्किक की, मुफस्सिर की, फकीह की, खतीब की, किसी अल्लामा की, किसी फुलां की, किसी की हमें कोई जरूरत नहीं। और अगर वाकई आप देखना ही चाहते हैं किसी फकीह को, किसी मुहद्दिस को, तो आप देखें सहाबा के बाद ताबीन किस नहज पर थे, ताबीन के बाद अतबाए ताबीन किस नहज पर थे, उसके बाद सहाबा के सहाबा और ताबीन खैरुल कुरून के बाद मुहद्दिसीन किराम किस नहज पर थे, उनको देख ले, ये काफी है। इस सब के बाद भी अगर कोई आदमी अरे गैरे नथु खैरे की बातों पे अगर तवज्जो देता है, वो अपने ईमान को खतरे में डाल रहा है, इसके अलावा और कुछ नहीं। ये बुनियादी बात हम और आपको हमेशा याद रखनी चाहिए। अजीन गिरामी, इसी जलीलुल कदर जमात की एक अजीम शख्सियत हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन सहाबा में से हैं जो इल्म में भी इमामत के दर्जे पे फाइज थे, जो अमल में भी इमामत के दर्जे पे फाइज थे। आप उसे दूसरे अल्फाज में यूं भी कह सकते हैं, वो इल्म और अमल का पैकर थे, वो ईमान और तकवे का पैकर थे। और वाज़े अल्फाज में कहें तो इस दुनिया के अंदर अल्लाह ताला के औलिया अल्लाह में से एक वली थे हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। आप हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में बहुत कुछ सुनते हैं, मेरे ख्याल में बसा औकात ये मुवाजनी की बात नहीं, लेकिन शायद हमारे बच्चे अबू बकर उमर के नाम से पहले अबू हुरैरा का नाम पहले सुन लेते हैं, इसलिए कि इस कदर तकरार से उनका नाम हदीसों के हवाले से आता है। अबू हुरैरा यकीनन अबू बकर उमर के दर्जे के नहीं है, लेकिन इनका नाम इतनी कसरत से आता है कि इस नाम के कसरत से आने की वजह से हमारे समाज का हर बच्चा अबू हुरैरा के नाम से वाकिफ है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस याद करके उम्मत के पास पहुंचाने का जो काम सहाबा ने किया, इनमें सबसे पहले नंबर पर अगर किसी सहाबी का नाम आता है तो हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का। अल्लाह के नबी की अहादीस को अबू बकर बहुत जानते थे, उमर ने बहुत ज्यादा हदीसें अल्लाह के नबी की देखी, साथ गुजारा है, माई आयशा है, दूसरे सब कुछ हैं। और हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इस्लाम लाने के बाद वक्त गुजारने का जो मौका मिला, 3 साल से कुछ ज्यादा की मुद्दत उन्होंने गुजारी। लेकिन अल्लाह ताला ने इस बंदे को यह एजाज अता किया कि नबी की अहादीस को पहुंचाने की जब बात आई, रिवायत करने की बात आई, तो अंजाम कार सबसे ज्यादा रिवायतें हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से, 5,000 से ज्यादा रिवायतें हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हैं, जो सहाबा में सबसे बड़ी तादाद है। इनसे ज्यादा किताबों में अहादीस किसी और सहाबी से मरवी नहीं है। इमाम ज़हबी ने लिखा है जो हजरत अबू हुरैरा से रिवायत करने वाले उनके शागिर्द हैं, 800 से ज्यादा लोग हैं जो हजरत अबू हुरैरा से हदीसें रिवायत करने वाले सहाबा। यह हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु
इल्म के पैकर थे तो अमल में कैसे थे, आप जरा अंदाजा लगाओ। हजरत अबू हुरैरा की सीरत निगारों ने लिखा है कि हजरत अबू हुरैरा का घर पूरी रात इबादत से खाली नहीं होता था, वो उनकी बीवी और उनका एक खादिम था। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने क्या किया था, रात को तीन हिस्सों में बांट लिया था। एक हिस्सा ये इबादत करते, घर के दूसरे दो अफराद नौकर और बीवी आराम करती, फिर घर का दूसरा फर्द उठकर इबादत करता, बकिया दो लोग आराम करते, फिर तीसरा फर्द उठकर इबादत करता, बकिया लोग आराम करते। अबू हुरैरा का घर वो घर था जिस घर में पूरी पूरी रात अल्लाह तबारक व तआला की इबादत हुआ करती। और खुद हजरत अबू हुरैरा ने अपने बारे में कहा, तारीख दिमश्क में ये रिवायत मौजूद है, वो अपने बारे में कहते हैं, मैंने अपनी रात को तीन हिस्सों में बांट लिया है, एक हिस्सा कुरान पढ़ते हुए क़याम करता हूं, नमाज पढ़ता हूं, एक हिस्से में मैं सोता हूं और एक हिस्से में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुनी हुई हदीसों को दोहराता रहता हूं, याद करता रहता हूं। सुभान अल्लाह, जिसकी रात में भी सिर्फ एक तिहाई 1/3 हिस्सा अपने आराम के लिए, 2/3 हिस्सा कुरान और सुन्नत के लिए है, वो अगर मेरा और आपका इमाम नहीं होगा तो फिर और कौन मेरा और आपका इमाम होता है। अबू हुरैरा हमारे सईद हैं, अबू हुरैरा हमारे सईद हैं, हमें इस सईद के बाद फिर किसी सईद की जरूरत नहीं। ये एक मुसलमान का ईमान और अकीदा होना चाहिए, आप ये बात याद रखिए। आपको पता है हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के फजाइल में कितनी बातें आई हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बस रिवायत करते हुए हजरत अबू हुरैरा कहते हैं, औसानी खलीली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिसलात लन अदाअहुन, कहते हैं मेरे खलील मेरे हबीब मेरे चहीते नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुझे खास तौर पर तीन बातों का की ताकीद के साथ तीन बातों का हुक्म दिया है, लन अदाअहुन, सारी जिंदगी कभी मैं इनको नहीं छोड़ूंगा, पूरी जिंदगी कभी नहीं छोड़ूंगा। तीन बातें क्या थी, रोजाना पाबंदी के साथ वितर पढ़ा करूं, हर महीने के 3 दिन रोजे रखा करूं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जो बातें तीन, ये तो ये वितर पढ़ा करूं, दूसरी ये कि मैं रोजाना सलातुद्दुहा का एहतमाम करूं, चाश्त की नमाज, सलातुद्दुहा हर महीने के 3 रोजे और वितर, इनकी पाबंदी करो। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं मैंने सारी जिंदगी के लिए तय कर लिया, जिंदगी में कभी ये मुझसे नहीं छूटेगी, फराइज की बात नहीं। आप ये देखें उनके ईमान और तकवी की मिसाल आप देखें। आपको पता है हजरत अबू हुरैरा की सीरत में ये बात भी लिखी गई, बहुत कसरत से तस्बीह पढ़ने वाले थे, सुभान अल्लाह अल्लाह की तस्बीह कसरत से करने वाले थे, हत्ता के बाद अहले इल्म ने लिखा है एक एक दिन में 12,000 तस्बीहात तक हो जाती थी, कभी पढ़ते थे तो इतनी तादाद। किसी ने उनसे पूछा कि इतनी तस्बीहात आप कर दें उसका सबब क्या, कहा बस ये सोचता हूं कि जितने मेरे गुनाह हैं उतनी मेरी तस्बीहात भी होनी चाहिए। ये है उनका तकवा, ये है वह मुत्तकी इंसान, ये है ईमान के मुहाफिज, ये है अल्लाह ताला की सुन्नत, अल्लाह के दीन और नबी की सुन्नत के पर मुबल्लिग। और इनके बारे में अगर किसी आदमी को इत्मीनान ना हो तो फिर उसका ईमान काबिल इत्मीनान नहीं, उसकी जबान काबिल इत्मीनान नहीं, उसका कलम काबिल इत्मीनान नहीं। ये मसला हम और आपको हमेशा याद रखना चाहिए। हाज़िरीन गिरामी, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सीरत और शख्सियत अगर आप पढ़ेंगे आपको पता चलेगा इस सहाबी ने बड़ी कुर्बानियां इस दीन के लिए दी, और दूसरे अल्फाज में आप यूं भी कह सकते हैं इस सहाबी ने जो कुर्बानियां दी वो अल्लाह के फजलो करम के बाद मेरे और आपके दीनों ईमान के लिए दी। आपको पता है हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, जब आए साहिब हैसियत इंसान थे, साहिब हैसियत खाते पीते इंसान थे हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। हत्ता के मुअर्रिखीन ने लिखा है इस्लाम कबूल करने के लिए जब आए तब भी उनके पास उनके अपनी खिदमत के लिए उनका अपना एक गुलाम भी उनके साथ में था, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने के बाद अपने आप के लिए उन्होंने ये मिशन ये काम मुंतखब कर लिया कि अब दुनिया वगैरह से मुझे कुछ लेना देना नहीं, मैं अल्लाह के नबी की सोहबत में लग जाऊंगा, हर पल अल्लाह के नबी के पीछे लगा रहूंगा, जितना अल्लाह के नबी से इल्म ले सकता हूं लूंगा और उस इल्म को दुनिया तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। और इस कोशिश में क्या होता था आपको पता है, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खुद बयान करते हैं कई बार ऐसा होता था कि पेट को खाना नहीं मिलता था तो पेट पे मैंने पत्थर भी बांध के दिन गुजारे। आज ये सूरत हाल, वो सहाबी जिसने अपने पेट पे पत्थर बांध कर इस दीन को हम और आज तक पहुंचाया, आज चंद पेट भरे लोग उसको निशाने पे रखे हुए। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सही बुखारी की रिवायत में खुद फरमाते हैं
मेरा ये भी हाल होता था, इधर अल्लाह के नबी का हुजरा, इधर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिंबर, मैं मस्जिद नबवी में बैठा इल्म सीखने में लगा हुआ हूं। भूख की शिद्दत से यह भी हालत होती कि भूख की शिद्दत से बेहोश होकर गिर जाता। लोग आते, लोग आकर मुझे हिलाते जुलाते और ये समझते, ये एक रिवायत में अल्फाज है, लोग समझते मुझ पर जुनून, मैं पागल हो गया हूं, और दूसरी रिवायत में ये अल्फाज हैं, लोग ये समझते थे मुझ पर मिर्गी का बीमा दौरा पड़ गया है, मुझ पर कहीं फिट्स ना आ गया हो। हालांकि वो कहते हैं न मिर्गी थी, न जुनून पागलपन था, भूख की शिद्दत थी जिसकी वजह से मैं बेहोश होकर गिर जाया करता था। ये हजरत अबू हुरैरा की कुर्बानी। आपको पता है हजरत अबू हुरैरा अपनी हालत बता दें, इस इल्म को हासिल करने और इस उम्मत तक ये दीन पहुंचाने के लिए जो उन्होंने कुर्बानी दी वो क्या थी, आपको अंदाजा? वो कहते हैं ऐसा भी होता था भूख बर्दाश्त नहीं होती और इल्म में मशगूल रहने की वजह से खाने के लिए मेरे पास कुछ होता नहीं, तो कभी ऐसा भी होता कि अक्सर मैं बाहर निकल जाता और कोई सहाबी नजर आते तो उनको सलाम करता, ये सोच करके शायद मेरा चेहरा देख कर पता चल जाए कि मैं भूखा प्यासा। कहते हैं एक दिन निकला, आए एक बात दीगरे साहब आए, सब सलाम का जवाब तो दे दिए लेकिन मेरी हाजत नहीं पहचान सके। और सुभान अल्लाह, इस सहाबी के तकवे और उसके जोहद को देखो, दुनियादारी की बातें करने वाले आज इस सहाबी के दीन और ईमान पर दरबारी कहकर इल्जाम लगाते हैं, उसका जोहद देखो, उसका जोहद देखो कि जरूरतमंद है लेकिन मुंह खोलकर लोगों से पूछ भी नहीं रहे, वो सलाम कर रहे हैं शायद कोई आदमी मेरी हालत को पहचान ले। हत्ता कि अल्लाह के नबी आते हैं, अल्लाह के नबी देखते हैं पहचान जाते हैं, अबू हुरैरा से कहते हैं अबू हुरैरा चलो मेरे साथ। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं अल्लाह के नबी घर गए, अल्लाह के नबी के घर में किसी सहाबी का भेजा हुआ ताजा ताजा दूध रखा था, मैं तो खुश हुआ कि अब तो मुझे भर पेट मिलेगा, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जाओ अस्हाबे सुफा को लेकर आओ, अस्हाबे सुफा को बुला कर लाओ। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं दिल ही दिल में बड़ी तकलीफ हुई, इतना सा दूध मेरा ही पेट भरने के लिए काफी नहीं, अस्हाबे सुफा को बुलाया जा रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म था, गए हजरत अबू हुरैरा बुलाकर लाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू हुरैरा ही से कहा कि अबू हुरैरा उठाकर दो फलां को दो, एक एक करके अस्हाबे सुफा पूरा दूध पीते जा रहे हैं। हजरत अबू हुरैरा के दिल में यह एहसास कि खत्म हो गया तो मुझे क्या मिलेगा, मेरी तो भूख से हालत खराब है, लेकिन ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजिजा था कि सारे अस्हाबे सुफा पी गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू हुरैरा बाकी रहे। अल्लाह के नबी हजरत अबू हुरैरा को देख कर कहे कि अबू हुरैरा सब पी चुके, अब मैं और तुम बाकी, मैं और तुम बाकी हैं, चलो शुरू करो पीना शुरू करो। हजरत अबू हुरैरा ने थोड़ा सा पिया, अल्लाह के नबी को वापस दे दिया। सुभान अल्लाह, देखो इस भूख की शिद्दत में भी नबी से मुताल्लिक उनका एहसास कैसे। अल्लाह के नबी को वापस दे, अल्लाह के नबी ने कहा अबू हुरैरा दोबारा पियो। हजरत अबू हुरैरा ने कहा अल्लाह के नबी काफी है। अल्लाह के नबी का फिर पियो। हजरत अबू हुरैरा ने कहा अल्लाह के नबी इतना पी चुका हूं कि अब और पीने की गुंजाइश बाकी नहीं रह गई है। तब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दूध लेकर पिया। सुभान अल्लाह, ये अबू बकर का, अबू हुरैरा का मुकाम है अल्लाह के नबी के नजदीक। भाइयों हवाले बहुत हैं, बातें बहुत हैं, मैं तफसीलात में जाना नहीं चाहता, ये बताना चाहता हूं कि हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कौन थे, ये हमारे और आपके सईद थे। इस सईद के मुकाम को, इस सरदार के मुकाम को हम और आपको पहचानना चाहिए। हाजिने गिरामी, मैं ये बात आपके सामने रखना चाहता हूं, आप ये बात याद रखें, हजरत अबू हुरैरा वो सहाबी हैं कि जिनके इल्म के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गवाही दी। एक मरतबा हजरत अबू हुरैरा अल्लाह के नबी के पास आए, कहने लगे अल्लाह के नबी मन असअदुन्नास बिशफाअती का यौमल क़ियामा, अल्लाह के नबी क़ियामत के दिन आपकी सिफारिश का सबसे ज्यादा मुस्तहिक इंसान कौन होगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबी का जवाब दिया, लेकिन जवाब देने से पहले हजरत अबू हुरैरा को सनद अता की, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु को एतबार अता किया, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु का मुकाम उम्मत को बतलाया, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु की हैसियत दीन में क्या है या दीन इल्म की तबलीग के मामले में क्या है वो अल्लाह के नबी ने मुतय्यन फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अबू हुरैरा मुझे पता था कि यह सवाल मुझसे अगर कोई पूछेगा तो वह अबू हुरैरा ही होगा, यह सवाल अगर मुझसे कोई पूछ सकता है तो वह अबू हुरैरा ही होगा, और क्यों ऐसा मैंने सोचा। कहा लिमा रअयतु मिन हिर्सिक, मैंने तुम्हें देखा है कि तुम दीन सीखने और दीन सिखाने या मुझसे इल्म लेने और पहुंचाने के मामले में तुमसे ज्यादा हरीस इंसान, हिर्स रखने वाला, शौक रखने वाला इंसान मैंने नहीं देखा। नबी अलैहिस्सलाम की यह गवाही, और आपको मैं बताऊं नबी अलैहिस्सलाम ने इस सहाबी के हक में खुसूसी दुआएं फरमाई हैं।
حضرت طفیل بن عمرو دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبیلے دوس حضرت ابو ہریرہ ہی کے قبیلے کے تھے. ابتدائی زمانے میں اسلام قبول کیا تھا, اللہ کے نبی نے کہا تھا جاؤ اپنے قبیلے دوس میں اسلام کی تبلیغ کرو. ایک مدت کے بعد حضرت دوس آئے, حضرت طفیل آئے, طفیل بن عمرو دوسی آئے, آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے یہ چند گنے چنے لوگ ہیں جو ایمان لائے ہیں, ان کے علاوہ قبیلہ دوس کے لوگ ایمان لا نہیں رہے ہیں. اللہ کے نبی مجھے اتنی ناراضگی ہے, میں آپ سے کہتا ہوں قبیلہ دوس کو اللہ برباد کر دے, اس کی آپ بد دعا کرتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں بیٹھے تھے وہیں سے اللہ کے نبی قبلے کی طرف مڑ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھایا, راوی کہتے ہیں ہمیں تو اب یوں لگا کہ اب ادھر اللہ کے نبی نے ان کے حق میں بد دعا کی, اب ادھر اس قوم پہ تباہی آئے گی, لیکن اللہ کے نبی نے ہاتھ اٹھایا تو یہ دعا کی اللہم اہدی دوسن واتی بہم, اللہ تعالیٰ قبیلے دوس کو ہدایت دے دے اور انہیں میرے پاس لے کر. بھائیو بعض اہل علم کے مطابق یہ دعا جن لوگوں کو ملی ان میں سے ایک ابو ہریرہ بھی ہیں جو اللہ کے نبی کے پاس چل کر آئے, اور جس کو اللہ کا نبی دعا دے آج لوگ اس کے حق میں بد دعائیں کریں, نبی جس کے حق میں دعا دے اس کے حق میں یہ بد دعائیں کریں. ایک مرتبہ اور حضرت ابو ہریرہ اللہ کے نبی کے پاس آئے, کہنے لگے اللہ کے نبی بہت حدیثیں آپ سے سنتا ہوں, بہت حدیثیں ایسی سنتا ہوں اور مجھے یہ ڈر لگا رہتا ہے یا میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ سے سنی ہوئی بعض باتیں میں بھول جاتا ہوں. اور سبحان اللہ اللہ کے نبی کے علم کی حفاظت کی فکر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابی کو کتنی تھی, دوسرے الفاظ میں دین کی حفاظت کی فکر ابو ہریرہ کو کتنی تھی, آج کوئی ان کے حرص کی برابری نہیں کر سکتا. آج کوئی ان کا جو شوق تھا دین کی حفاظت کا, جو جذبہ تھا اس کے نزدیک بھی پھٹک نہیں سکتا. وہ کہتے ہیں اللہ کے نبی سنتا ہوں کچھ چیزیں بھول جاتا ہوں, اللہ کے نبی اس کا کچھ حل فرما دیجیے. اللہ کے نبی کہتے ہیں چادر پھیلاؤ, حضرت ابو ہریرہ چادر پھیلاتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ اس کو اپنے سینے سے لگا لو, حضرت ابو ہریرہ چادر کو اپنے سینے سے لگا لیتے ہیں. فرماتے ہیں وہ دن ہے اور اس کے بعد میری زندگی میں پھر کبھی نبی کی سنی کوئی بات میں نے نہیں بھولی, میں کبھی وہ بات نہیں بھولا جو بات میں نے اس کے بعد اللہ کے نبی سے سنی. وہ صحابی جس کو نبی نے اپنے دین کی حفاظت کے لیے, اپنی دین احادیث کو یاد رکھنے کے لیے خصوصی دعائیں دی, وہ صحابی آج لوگوں کے نشانے پر, آج وہ صحابی لوگوں کے نشانے پر. او بھائیو دین و ایمان آج لوگوں کے لیے کس درجے میں آ گیا ہے آپ سوچیں, آپ کی فکر ہوگی, آپ کی سوچ ہوگی, آپ کی رائے ہوگی, لیکن صحابہ آپ کے ان تمام معاملات سے بہت اوپر ہیں. یہ بات آپ کو یاد رکھنی چاہیے, زندگی بھر کے لیے یاد رکھیں کہ آپ اپنی فکر, اپنا نظریہ, اپنا مسئلہ سمجھانے کے لیے کسی صحابی کے دامن پہ ہاتھ ڈالیں گے, دامن آپ کا داغدار ہوگا. صحابہ کو اللہ تعالیٰ نے بری قرار دیا ہے, یہ مسئلہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے. بھائیو آج آپ کو یہ مسئلہ بھی بتا دیتا ہوں, یاد رکھو ابو ہریرہ سے محبت کرنا یہ دین و ایمان کی علامت ہے. ابو ہریرہ سے محبت کرنا یہ دین و ایمان کی علامت ہے. حضرت ابو ہریرہ خود بیان کرتے ہیں, کہتے ہیں میں اسلام قبول کر چکا لیکن میری ماں اسلام نہیں قبول کرتی تھی, میں بہت کوشش کرتا اپنی ماں کو سمجھاتا تھا کہ اسلام قبول کر لے لیکن میری ماں تیار نہیں ہوتی تھی, حتیٰ کہ اس حد تک کہ اللہ کے نبی کے بارے میں زبان درازی کیا کرتی تھی, مشرکہ کافرہ تھی. وہ کہتے ہیں یہ ایک دن تنگ آ گیا. آپ یاد رکھو ابو ہریرہ اپنی ماں کے انتہائی فرما بردار اور خدمت گزار بیٹے ہیں, لیکن ایسی ماں بھی جب اللہ کے نبی کے بارے میں زبان درازی کرتی. کہتے ہیں ایک دن ماں کو میں نے سمجھایا, قبول کرنے کے بجائے بد زبانی کرنے لگی, اللہ کے نبی کے بارے میں گستاخانہ الفاظ کہنے لگی, میں اللہ کے نبی کے پاس روتا ہوا آیا, کہنے لگا اللہ کے نبی, اللہ کے نبی میری ماں میری بات کو سمجھ نہیں رہی ہے اور آپ کے بارے میں زبان درازی کر رہی, اللہ کے نبی میری ماں کے حق میں دعا کر دیجیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھائے, ہاتھ اٹھا کر اللہ کے نبی نے کہا اللہ تعالیٰ ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت دے دے. سبحان اللہ, دیکھو صحابی نے اپنی ماں سے پڑھ کر اللہ کے نبی سے محبت کی, ابو ہریرہ نے اپنی ماں سے پڑھ کر اللہ کے نبی سے محبت کی, تو اللہ کے نبی نے بھی اس محبت کا صلہ کہیے یا اس کے بدلے میں کہیے یہ دعا دی کہ اللہ تعالیٰ اس بھٹکی ہوئی ماں کو ہدایت دے دے. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں دوڑا دوڑا گھر پہنچا, ابھی میں گھر کے پاس پہنچا ہی تھا, کہتے ہیں گھر کے باہر گھر دروازہ بند نظر آتا ہے, اندر سے غسل کرنے کی آواز آ رہی ہے, ماں کہتی ابو ہریرہ ابھی اندر مت آنا, اور پھر غسل سے فارغ ہو کر نکلتی ہے, کہتی ہے کہ ابو ہریرہ رسول نے اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد الرسول. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس واقعے کے بعد آگے کہتے ہیں میں پھر خوشی خوشی اللہ کے نبی کے پاس دوڑا ہوا پہنچا,
मैंने अल्लाह के नबी से कहा कि अल्लाह के नबी खुश हो जाइए कि आपने मेरे हक माँ के हक में दुआ की, इधर आपने दुआ की उधर उसी इस्लाम की दौलत नसीब हो गई। और उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रोते हुए अपनी खुशी का इजहार करते, अल्लाह के नबी अल्लाह ताला के हमदो सना बयान करते। उसके बाद हजरत अबू हुरैरा कहते हैं अल्लाह के नबी अब आप दुआ कर दीजिए, अल्लाह ताला के नबी दुआ कर दीजिए। क्यों? ये वो माँ है जो कल तक अल्लाह के नबी के हक में गुस्ताखी करती थी, ये वो माँ है जिसकी जबान से बुरे अल्फाज अल्लाह के नबी के लिए निकलते थे और सहाबा में से जिनको भी पता था वो नाराज हैं इस माँ से आज तक। इसलिए अल्लाह के नबी के सामने चाहते हैं कि ईमान लाने के बाद एक फजीलत और मिल जाए, अल्लाह के नबी से कहते हैं कि अल्लाह के नबी दुआ कर दीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और मेरी माँ को मोमिनों के नजदीक महबूब बना दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते मुझे और मेरी माँ को मोमिनों के नजदीक महबूब बना दे। अल्लाह के नबी ने दुआ की और याद रखो ये मेयार है, ये तुम्हारे ईमान की कसौटी है, इस पर तुम्हारी परख होगी, तुम्हारे ईमान की परख होगी। अल्लाह के नबी ने दुआ की, कहा अल्लाह ताला अबू हुरैरा को और उसकी माँ को मोमिनों का महबूब बना दे, अबू हुरैरा को उसकी माँ को मोमिनों का महबूब बना दे और मोमिनों को अबू हुरैरा और उसकी माँ का महबूब बना दे। सुभान अल्लाह, यानी एक दूसरे की मोहब्बत दिलों में डाल दे। और नबी की इस दुआ के अल्फाज में अगर आपको अपने दिल में अबू हुरैरा के लिए मोहब्बत महसूस होती आपके ईमान की आलामत। और नबी की इस दुआ के अल्फाज में अगर अबू हुरैरा के लिए आपके दिल में कहीं खलिश खोट हल्का सा भी महसूस करते समझ जाइए इसमें अबू हुरैरा का घाटा नहीं आपके दीन और ईमान का घाटा है। आज़ीन गिरामी ये बात याद रखो, सलफ सालिहीन ने बहुत पहले ये बात कही और साफ लफ्जों में कहा है कि अबू हुरैरा से जिन लोगों को नाराजगी है, जो लोग उस नाराजगी का इजहार करते हैं वो चार किस्म के लोग हो सकते हैं, चार किस्म के लोग होंगे। या तो वो जहमी होगा, जहमी जो अल्लाह की सिफात का इनकार करता है, और हजरत अबू हुरैरा की रिवायतें सामने आती हैं, तकलीफ होती है कि इन रिवायतों की वजह से उसकी गुमराही एक्सपोज हो जाती है, लोगों को पता चल जाता है वो अपनी गुमराही फैला रहा है। अबू हुरैरा रिवायतें हदीस बयान कर करके लोगों के सामने हकीकत उसकी खोल रहा है, इसलिए अबू हुरैरा से दुश्मनी। या फिर खारिजी, वो खारिजी होगा जो लोगों को कत्ल खून की राह पे ले जाना चाहता होगा, लेकिन अबू हुरैरा की बयान करदा हदीसें, अल्लाह के नबी से रिवायत करदा हदीसें उसके मजहब को बातिल करार देती होंगी, इसलिए अबू हुरैरा से नाराज होगा। या मुतज़िलियुन क़दरी, या फिर वह मुतज़िला में से होगा जो तकदीर का इनकार करने वाला होगा, अबू हुरैरा की रिवायत करदा हदीसें उसकी बिदात पर भी रद्द करती होंगी, इसलिए हजरत अबू हुरैरा से वो नफरत करता होगा। या फिर ऐसा जाहिल होगा जो किसी मसलक फिकही मसालिक में से किसी मसलक का तासुब अपने दिल के अंदर रखता होगा और उसके तासुब के बाद वो जब देखता होगा कि मेरे इमाम की, मेरे मजहब का जो फतवा है उसके खिलाफ हजरत अबू हुरैरा की रिवायत करदा हदीस नजर आती है, हदीस पे जुरत नहीं कर सकते, रावी हदीस को निशाना बना देंगे। आज़ीन गिरामी याद रखना इस जलील उल कदर सहाबी से मोहब्बत दीन ईमान है और उसके सिलसिले में अगर कहीं खोट है समझ लेना वो आदमी जो हजरत अबू हुरैरा पे जबान खोल रहा है, वो जिस राय की तरफ बुला रहा है उस राय पर हजरत अबू हुरैरा की रिवायत करदा हदीसों की जर्ब पड़ रही है, इसलिए हजरत अबू हुरैरा से नाराज है। और ये इस बात का सबूत है जो आदमी अबू हुरैरा से नाराज होता है उसकी ये अलामत है कि ये आदमी बातिल रास्ते पर है। जो अबू हुरैरा से नाराज हो, जो हजरत अबू हुरैरा से नाराज हो वो अपने आप अपनी जबानी सबूत पेश कर रहा है कि मेरा रास्ता हिदायत का रास्ता नहीं। हाज़िर गिरामी बात जो मुझे आपके सामने कहनी थी वो ये कि सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन से मुताल्लिक आज बात हजरत अबू हुरैरा की हुई, कोई भी सहाबी को क्यों ना हो आप जो बुनियादी अकीदा मैंने इस खुतबे के आगाज में जिक्र किया है उसे याद रखिए। और हर वो आदमी जो सहाबा के बारे में गुस्ताखी करे, सहाबा के सिलसिले में जबान दराजी करे, सहाबा की अदालत पर ऐसे सवाल खड़ा करे जिनसे उनकी सकाहत मुतासिर होती हो, एतबार मुतासिर होता हो, उनका वजन घटाने की बात होती हो, तो आप ये बात समझ लीजिए कि उस आदमी के अंदर कोई खैर नहीं, उस आदमी के अंदर ऐसा कोई खैर नहीं जिसकी तरफ आपको जाना है।
आप उसके बजाय अहलुस्सुन्नत वल जमाअ सलफ सालिहीन के जो मुसल्लम उसूल ज़ाबिते जैसे कुरान को सहाबा ने समझा, ताबईन ने समझा, तबे ताबईन ने समझा, मुहद्दिसीन किराम ने समझा, इसी नहज पर चलते हुए अपनी ज़िंदगी गुजारें। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को, सभी भाइयों को, सभी बुजुर्गों को अपने दीन और ईमान की हिफाजत करने वाला बनाए, हम सबको सहाबा से मोहब्बत करने वाला बनाए, अबू हुरैरा से मोहब्बत करने वाला बनाए, उनकी वालिदा मोहतरमा से मोहब्बत करने वाला बनाए। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे हर किस्म की फितनों से बचाकर हम और आपको दीन और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।